हम मजदूरों को गाँव भेज दो सरकार, सूना पड़ा घर द्वार। हम मजदूरों को गाँव भेज दो सरकार, सूना पड़ा घर द्वार। हम सब मजबूरी में मजदूरी करते हैं, हम सब मजबूरी में मजदूरी करते हैं। घर बार छोड़ के हम सब दूरी में करते हैं। एक बात बता दूं आज सुनो तुम ने मोदी सरकार, सूना पड़ा घर द्वार। हम सब मजदूरों को गाँव भेज दो सरकार, सूना पड़ा घर द्वार। उसको से स्टार्ट करेगा तो बार बार स्टार्ट होगा, वहां से करना। घर बार छोड़ करके शहरों में भटकते हैं, मजबूरी में हम सब मजदूरी करते हैं। एक बात बता दूं सुन लो, बिहार को नीतीश कुमार सरकार, सूना पड़ा घर द्वार। हमको न पता था कि ऐसा दिन भी आएंगे, कोरोना वायरस के से हम सब भटकेंगे। एक बात बता दूं आज सुनो तुमने सरकार, सूना पड़ा घर द्वार। नमस्कार, प्रणाम। हम भैया सिंगर संतोष सरगम। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, क्योंकि जितना भी बिहार में फंसे हुए लोग हैं, बाहर में फंसे हुए लोग हैं, वो सब अपना अपना घर चले जाए। ये देखिए हमारा कंपनी है, हम लोग भी इसी तरह से फंस चुके हैं। नमस्कार, प्रणाम।